साथियों नमस्कार, स्वागत है हमारे चैनल इजी स्टडी फार्मेसी। साथियों आज हम आपके बीच बात करेंगे ब्यूटाड्रिल कफ सिरप। साथियों ये एक तरह से नया सिरप है। बहुत से ब्रांड अवेलेबल है मार्केट में, जैसे कि बेनाड्रिल है और भी टोसेक्स है, कोरेक्स है, इस तरह के बहुत से ब्रांड हैं। लेकिन ये थोड़ा सा जो है जैसे कि नया है, तो नया भी नहीं कह सकते हैं, काफ़ी पुराना है। लेकिन इसकी जो है क्या हुआ कि पॉपुलैरिटी उतनी नहीं है। कुछ केमिस्टों पे मिलता है क्योंकि डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन से ये मिलता है। साथियों ब्यूटाड्रिल कफ सिरप है क्या, इसकी विधिवत बात करेंगे, डिस्क्रिप्शन की बात करेंगे, कंपोजिशन की बात करेंगे और सबसे पहले बेनिफिट बात करेंगे, साइड इफेक्ट और इसमें क्या क्या सावधानियां करनी है और काम करने का इसका तरीका या डोज क्या है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। साथियों ब्यूटाड्रिल एक सिरप है, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है इसका और ये शुगर फ्री है। जो शुगर के रोगी हैं, अगर उनको खांसी आती है तो ब्यूटाड्रिल कफ सिरप लेंगे तुरंत ठीक हो जाएंगे। और ये एक एंटी टिश्यू मेडिसिन है। कहने का मतलब है दोनों तरह की खांसी, जैसे कि सूखी है या जुकाम हुआ उसके बाद हल्की फुल्की एलर्जी खांसी आती है, उसमें भी ले सकते हैं। और ये क्या करता है, ट्रीटमेंट ऑफ ड्राई कफ सिरप। कहने का मतलब है सूखी खांसी के लिए तो समझ लीजिए रामबाण है, तुरंत देंगे तुरंत फायदा। और ये क्या करता है, रिड्यूसिंग द एक्टिविटी ऑफ कफ सेंटर इन द ब्रेन। और ब्रेन में क्या होता है, जो कफ की नर्व होती है उस पर जाके वर्क करता है, उसको डिप्रेस करता है और उससे खांसी जो है ना बंद हो जाता है। साथियों ब्यूटाड्रिल कफ सिरप बहुत ही अच्छा कफ सिरप है क्योंकि इसके अंदर जो कंपोजिशन है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड 7.5 mg मिला है 5 ml के अंदर। या फिर ऐसा कर सकते हैं ब्यूटामिरेट साइट्रेट, उसी का दूसरा नाम है, 7.5 mg मिला है इसके अंदर। और ये मेडिले फार्मास्यूटिकल कंपनी का प्रोडक्ट है साथियों। और ये 100 ml का सिरप आता है, जैसा कि पिक्चर में दिख रहा होगा। 119 रुपये इसकी MRP है। और ये जो है पहले जो है इंडिया में ये कंपोजिशन नहीं चलता था, ब्यूटामाइरेट साइट्रेट, क्योंकि ये यूरोप के देशों में बहुत चलता था और मैक्सिको कंट्री में ये बहुत चलता था। लेकिन अभी ये इंडिया में भी काफ़ी फेमस हो रहा है, सभी केमिस्ट की दुकान पे लगभग देखने को मिलेगा। और ये एंटी टिश्यू कफ सिरप है। सूखी खांसी अगर है तो उसको तो तुरंत जड़ से ठीक कर देता है। साथ ही साथ अगर एलर्जिकल खांसी है या सर्दी जुकाम के बाद हल्की फुल्की प्रॉब्लम हो रही है तो तुरंत इसका इस्तेमाल करें और ठीक हो जाएंगे। साथियों यूज की बात बताई दी है, ड्राई कफ और नॉन प्रोडक्टिव, सूखे खांसी को जिसमें बलगम नहीं निकलता है, इंग्लिश में कह सकते हैं नो बलगम एंड नो म्यूकस, उसमें इसको देंगे तुरंत आराम मिलेगा। साथियों साइड इफेक्ट की बात है तो इसको लेने से क्या होता है कि क्षणिक साइड इफेक्ट है, जैसे स्लीपनेसनेस, मतलब सुस्ती टाइप की लगेगी, डिजनेस चक्कर टाइप का लगेगा। ये क्षणिक है, कुछ टाइम तक रहेगा, उसके बाद कम हो जाएगा। कंफ्यूजन रहेगा, मतलब एक तरह से हल्का फुल्का नशा हो जाएगा, नोजिया टाइप का जो है लक्षण लगेंगे, जो इसके साइड इफेक्ट है। साथियों अगर मोक्लोबिमाइड कंपोजिशन चाहे टैबलेट हो चाहे सिरप हो अगर लेते हैं तो उसके साथ इसको लेना नहीं है क्योंकि इंट्रैक्शन होने के चांस है। मोक्लोबिमाइड। साथियों सावधानियों की बात करेंगे, प्रिकॉशन की बात करेंगे तो छोटे बच्चों में यूज नहीं करना है। कहने का मतलब है छोटे बच्चों में इसका इस्तेमाल नहीं है। और खास बात है इसको जब भी इस्तेमाल करें शेक वेल बिफोर यूज, हिला के इस्तेमाल करना है क्योंकि इसका जो मेडिसिन है वो बॉटम में जो है बैठ जाता है, तो इसलिए सेक करेंगे तो वो क्या होगा कि जो एडजुवेंट है उसके साथ मिक्स हो जाएगा और उसके बाद लेंगे तो तुरंत जो है असर करेगा। साथियों इसको वाइन के साथ नहीं लेना है। जो आदमी पुरुष महिला जो कोई भी वाइन अगर पी लिया है तो उसके बाद इस कफ सिरप को नहीं पीना है। प्रेगनेंसी में इसको नहीं पीना है क्योंकि बच्चे को जो है नुकसान पहुंचा सकता है। ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स मिल्क के जरिए जाने के चांस होते हैं, उनको नहीं पीना है। अगर लीवर या किडनी में किसी तरह का जो है विकार है तो डॉक्टर की सलाह के बाद ही लें। साथियों एडल्ट में ये 5 ml सुबह 5 ml शाम इसका डोज है। काम करने का सही तरीका यही है कि सुबह शाम इसको लेना है। साथियों ब्यूटाड्रिल कफ सिरप इसका रिव्यू किया है, कैसा लगा वीडियो हमें जरूर कमेंट करके बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो अपना प्यार दिखाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब